पातालपानी कालाकुंड हेरिटेज ट्रेन का स्वयं प्रधानमंत्री कर रहे हैं प्रचार। रेल मंत्री ने ट्वीट करके साझा किए प्रधानमंत्री मोदी के इस बारे में विचार। मालो मेरे लिए राजेश जौहरी की खबर। रतलाम डिवीजन के डीआरएम श्री आर.एन. सुनकर और उनकी टीम के अथक प्रयासों से जिस हेरिटेज ट्रैक को अमली जामा पहनाया गया, उसकी गूंज अब पीएमओ में भी सुनी जा रही है। रेलवे के अधिकारियों समेत मऊ रहवासियों को रेल मंत्री पीयूष गोयल के एक ट्वीट को देखकर आनंद आ गया, जिसमें गोयल ने लिखा है कि पीएम मोदी ने देशवासियों को देश भर में स्थित 15 सुंदर स्थानों को देखने का आग्रह किया है और इन 15 टूरिस्ट डेस्टिनेशंस में से एक पातालपानी कालाकुंड हेरिटेज ट्रेन रूट भी है। यह निश्चित ही एक बड़ी उपलब्धि है इस क्षेत्र के लिए, पर कमाल की बात तो यह है कि जब भी हम पत्रकार डीआरएम श्री सुनकर को इसका क्रेडिट देने की बात करते हैं तो वे बड़े ही सहज अंदाज में इसका क्रेडिट अपनी रेलवे की टीम और मीडिया को दे डालते हैं। खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल दबाएं।